बहुत सारी सावधानी है। जी बाहर निकल, निकल बाहर। मैंने कुछ नहीं किया। तुमने मासूम लोगों को मार मार के मरता बना देते हो। हेलो बनाया कहाँ है? वो तो अब शुरू होगा, बाहर निकल तू। आजा। मैंने अपना मैंने कुछ नहीं किया। कुछ नहीं किया? कुछ नहीं किया तूने? चल बाहर निकल, बाहर निकल। कुछ नहीं किया तूने, हैं? साधु महाराज के कपड़े पहन के घूम रहा था? क्यों घूम रहा था? मेरे संसार से मारूंगा। मैं संन्यास लेना चाहता था। चुप पाखंडी। संसार से मन उठ गया। संन्यास लेने के लिए अच्छे कर्म करने पड़ते हैं। तुम जैसे लोगों को तो हम संन्यास दिलाते हैं, समझे?